दिल ने फिर याद किया पर तुछी लहराई है फिर कोई जोट मुहबत की शिव मामू उठी है शिव मामू सुने दे यार मुनू इन्हें आपसे कहा था ना आपको मुझे बुक रिलीज पे लेके जाना है मेरे फेवरेट राइटर की अभे इतने वड़े कब से हो गए तुम के नौविल पड़ोगे यार वहाँ पे तुमारी मामी सुने नहीं देती शिकागो में इसलिए तो आया था कि इंडिया में कुछ दिन रेस्ट कर लूँगा सला यहां तुम मत सोने दो पता नहीं सला कहां की नौविल कहां की ऑथर मामू आप तन्वी भटनाकर को नहीं जानते उसकी पिछली दो नौविल बेस सेलर है छे साल बाद भूपाल को दुबारा दीखना बहुत अच्छा लग रहा था इन छे सालों में शिकागो में मैंने भूपाल को बहुत ज्यादा मिश्चिया था क्या लीजी आगया आपका मुक्ष मामू आप भी उबर चलिए अभी स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम है टाइम है? जब टाइम है तो तुमने मुझे इतने सुबा क्यों उठा दिया था? मैंने आपको एवेंट का पास वाट्सेप किया तो था आपने टाइम नहीं देखा उसमें अच्छा तुमने किया था? वो हमेशा कहते थी वादे तोड़ने के लिए ही बनते हैं इसलिए वादे नहीं करती थी हर प्यार की कहानी मुकमल हो ये ज़रूरी तो नहीं कुछ कहानी आधूरी होकर भी पूरी होती है मामू चले मैं मुनू के साथ उपर चला तो गया मगर इवेंट हॉल में जाने की हिम्मत ना जुटा पाया और रेस्टराउन में पेट किया आज भी याद है मुझे उससे वो पहली मुलाकात अरे रुको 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 थैंक्यू थैंक्यू लिफ्ट रोकने के लिए थैंक्यू अज ऑफिस का पहला दिन थो और मैं लेट हो जाए थैंक्यू सो मज आपने हेल्प कर दी और लिफ्ट रोक दी वो नजाने क्या बोलती चली गई और मैं देखता रहे गया बाइदवे मैं नेम इस तन्वी साड़ी मों से देखने की इच्छा आज पूरी हुई काली साड़ी कजरारी आखें फिर से दिल का पतल हो गया अरे शिव तन्वी बनेवाल उसके खुबसूरती को पूरा करती बिंदी तुम यहां कैसे कितनी खामोश हो गई थी वो जैसे बेपरवाह लहरों ने कोई खुबसूरत शहर तबाह कर दिया हूँ किया दिन थे हमें दिल में बिठाया था कभी और हस हस के गले तुम ने लगाया था कभी तन्वी सुना है बहुत पली राइटर बन गई हो हाँ बस जीने की वज़ा डूंडी है तुम्हारे जवाब आज भी सीधे नहीं होते है अच्छा इत्ता याद हूँ मैं तुम्हें यार तन्वी मेरे समझ में नहीं आता कि तुमने मुझे में देखा क्या पता नहीं बस तुम्हें देखा और लगा कि बेवज़ा मुस्कुराने की वज़ा तुम हो और बेटी कैसी है तुमारी अच्छी है कल दो साल की हो जाएगी तुम्हें कैसे पता हूँ पेसबुक पे देख लेती हूँ शादी नहीं कि अभी तर मुझे रिष्टे तोड़ना पसंद नहीं है पहले कुछ जोड़े थे आज तक निभारी हूँ यह जवाब दिया उसने जैसे मुझे कुछ अहसास कराना चाहती है तन्वी वो डेर याद है तुमको जब तुमने मुझे को सबके सामने नीलडाओं के प्रपोस किया था हाँ और तुम डर गए थे शिप हरे पागल हो तुम हाँ बस तुम्हारे के तुम डरपोख हो सीरिसली डरपोख जी नहीं मैडम डरपोख नहीं हूँ मैं नहीं बेवकूफ हूँ जो मॉल में इतने सारे लोगों के सामने मैं अपनी जीन्स चेंज कर लेता चेंजिंग रूम्स बनाए गए हैं मॉल में आप वहाँ अपने कपले चेंज कर सकें बेवकूफ नहीं तुम फट्टू भी हो फट्टू ओ अरे हां मैं फट्टू आप तो बहुत दिलेर हैं ना हां मैं तो हूँ अगर आप इतनी ही दिलेर हैं तो पूरे मॉल के सामने नील डाउन होके मुझे प्रपोस कर सकती हैं वैसे भी रोज तो है इना आपके हाथ में विमय तेरी हो गयां तुमें नो रोन ना दे वी एना मेरी याँकि या ठों हंज छोन ना दे वी जिम सब कुछ सेलांगी मम मैं से हलो हेला क्या नाम है बिटा आपका ममा आपका बार हम तो भूला रहे ओक्योंके चलो पन चलते हैं न चलो तुमसे दुबारा मिलके अच्छा लगा जिन्दगी में फिर कभी मिले तो ऐसे मिलेंगे जैसे पहली बार मिले थे तनवी तुमने तो कहा था तुमने शादी नहीं की तो फिर इसके नाम में ही तुम्हारा जवाब है शिवान्शी यानि शिवकांश मैं उसे रूपना चाहता था पूछना चाहता था कैसे तुम्हें मुझसे कोई शिकायत नहीं है सजा तु दू मुझे मेरे गलती की तन्वी मैं तुम जैसा राइटर तो नहीं हूँ पर हाँ तुम्हें तुम्हारी यादों को और हमारी शिवान्शी को दिल में गायत कर लिया है मैंने और इस बार इन यादों से कभी दूर नहीं जाओंगा ये वादा रहा झाल